हाय व्यूअर्स, मैं हूं पूजा और आप देख रहे हैं इंग्लिश फॉर ऑल। आज का वीडियो प्रोनाउंसिएशन वीडियो है और आज हम जिसका साउंड करेंगे वो है ये। ओके, इसका जो लॉन्ग साउंड होता है, जो हम इसको अल्फाबेट्स में सिखाते हैं, वो होता है ओ साउंड। और ओ इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब हम इसको ओ बोलते हैं ना, तो देखिए मेरे लिप्स की फॉर्मेशन ओ जैसी होती है। सो ओ। ओके, ओ बोलते वक्त हम मुंह को ज्यादा नहीं खोलते हैं, कम खोलते हैं, बस उसको आगे की तरफ लिप्स को हम पकड़ करते हैं तो ओ निकलता है। ओ, ओ जैसे ही आवाज आएगी और ओ जैसे ही आपके लिप्स बनेंगे। अब इसका जो फोनिक साउंड होता है, दूसरा साउंड जो इसका फोनिक साउंड होता है, जो हम स्मॉल वाले उसमें लेटर्स में सिखाते हैं, और जो फोनिक है इसका वो होता है, उसमें आप मुंह थोड़ा ज्यादा खोलते हैं और फिर आगे की तरफ लाते हैं। सो इट इज ओ। ओके, तो पहले मुंह ज्यादा खोलिए और फिर ओ वाला साउंड दीजिए, ओ। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ना हॉ, तो हॉ में से आप ह हटा दीजिए, ओ बचेगा, वो ओ का फोनिक साउंड है, शॉर्ट साउंड है। ओके, तो दो हो गए, ओ जो इसका लॉन्ग साउंड है, एंड जो फोनिक साउंड है दैट इज मुंह खोला, हॉ बोला, हॉ, और हॉ में से ह हटा दिया, ओ, वो उसका फोनिक साउंड है। तो अब पहले इन दोनों में फर्क देखिए। ये हो गया इसका लॉन्ग ओ साउंड, जैसे शो। ओके, ओ, शो, ओ जैसा। और ये हुआ इसका फोनिक, हॉ बोला, हॉ, ऑरेंज। ओके, ऑरेंज। ओके, शो, ऑरेंज। देन होम, घर, होम, ओ साउंड, होम। इसको मैं होम बोलूंगी ना, गलत, जो हमारा रीजनल एक्सेंट में बहुत ज्यादातर होता है, इट इज होम, ओ साउंड, होम, एंड दिस इज ओ, हो, on. Okay, on. Now open, o sound, open. This is hot. Okay, hot. Now o sound, over, over. Okay, and this is o, song, song. Now this is no, o sound, no, and this is stop. अब इसको ओ से अगर मैं बोलूं तो स्टॉप नहीं, नहीं स्टॉप नहीं, दिस इज स्टॉप, स्टॉप, हॉ, ओ, स्टॉप। ओके, ये हो गए। अच्छा, इसका जो ये ओ साउंड है, ये जो अमेरिकन इंग्लिश होती है, जो मैं हमेशा अपने वीडियोस में बताती हूँ आपको, इसका जो शॉर्ट ओ फोनिक साउंड है अमेरिकन में, दिस इज मोर ऑफ आ। ओके, जैसे ये वर्ड लीजिए, दे डोंट से हॉट, उसको ओ को, ओ को आ करते हैं, मतलब हॉट। इट डजंट लुक ऑड जब आप एक सेंटेंस में बोलते हैं ना, जैसे इट्स वेरी हॉट, ये ब्रिटिश इंग्लिश हुई, और अमेरिकन में हुआ इट्स वेरी हॉट, इट्स हॉट। ओके, सो उनका ये जो ओ होता है वो आ जैसा ज्यादा साउंड करता है। सो दिस इज ऑरेंज, दिस इज ऑन, दिस इज हॉट, दिस इज सॉन्ग, एंड दिस इज स्टॉप। तो अगर आप ऐसे सुनते हैं तो कंफ्यूज मत होइए, दैट इज ब्रिटिश वर्सेस अमेरिकन। ओके, अब कई वर्ड्स होते हैं जिसमें हमें ओ दिखाई तो देता है, लेकिन इसका साउंड ना तो फोनिक ओ साउंड होता है, ना लॉन्ग ओ साउंड होता है। इसका साउंड हो जाता है मेरा, जो हम अगला लेंगे, दैट इज अ साउंड। ये, इसको हम फोनिक में अ साउंड कहते हैं, यू जो कैपिटल्स में होता है, इसका साउंड हो जाता है। कैसे? जैसे ये वाला वर्ड है, इसमें है तो ओ, लेकिन हम इसको ना तो कोम बोलते हैं ना कॉम बोलते हैं, वी कॉल इट कम। ओके, कम, सम, oven. Okay, brother, brother नहीं, brother नहीं, it's brother. And then money नहीं, money नहीं, it's sorry, money नहीं, money नहीं, it's money. तो इन सारे वर्ड्स में इसका जो साउंड है वो अ साउंड है। तो ओ के बेसिकली तीन साउंड्स हो गए। पहला लॉन्ग जो कैपिटल में हम सिखाते हैं, दैट इज ओ। दूसरा इसका फोनिक साउंड जो सबसे ज्यादा यूज होता है, एंड दैट इज मुंह खोला, हॉ बोला, ह में से ह हटाया, एंड दैट इज ओ, हॉ, ओ, ओ। ओके, और थर्ड इसका जो कुछ वर्ड्स में यूज होता है, एंड दैट इज अ साउंड। ओके, कुछ और वर्ड्स होते हैं जिसमें ये ऊ की तरह भी होता है, जैसे डू, उसमें थोड़ा लंबा होता है, ओ नहीं होता है, ओ नहीं होता है, अ भी नहीं होता है, दैट इज डू, टू। ओके, ये वाले हु, हुम, इसमें ये ऊ साउंड होता है, पर वो बहुत कम होते हैं। मेनली इसके ये दो साउंड सबसे ज्यादा होते हैं, और तीसरा ये होता है। तो आज हमने कर लिए ओ के साउंड्स। आपका होमवर्क है कि आपको मेरे को ऐसे 3 वर्ड्स लिख के बताने हैं, जिसमें इसका साउंड पहले वाले वर्ड में लॉन्ग वाला लेना है, दूसरे में आपको इसका फोनिक साउंड बताना है, और तीसरे में इसका अ साउंड बताना है। कुछ और वर्ड्स हैं जिसमें आपको कंफ्यूजन है कि इसमें इसका कौन सा साउंड होगा,
राइट इन द कॉमेंट सेक्शन, मैं अपने नेक्स्ट प्रोनाउंसिएशन वीडियोज में उसको ले लूंगी, राइट। एंड इफ यू लाइक द वीडियो देन प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। कोई भी प्रॉब्लम है राइट इन द कॉमेंट सेक्शन एंड आई एम हियर टू हेल्प। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड टेक केयर।